बस्ती पुलिस और आरपीएफ की संयुक्त टीम ने ऐसे हैकरों के गैंग के 3 सदस्यों को गिरफ्तार किया है जो लोगों से 2 गुने दाम लेकर रेलवे की तत्काल टिकट मिनटों में बेचने का काम करते हैं। गिरफ्तार हुए तीनों आरोपियों के पास से 1.5 लाख कीमत के 74 रेलवे टिकट, एक कार, लैपटॉप और प्रिंटर बरामद हुए हैं। हैकरों ने आईबॉल और रेडबुल नाम से सॉफ्टवेयर बनाया हुआ था, जिसके माध्यम से ये गैंग रेलवे की साइट को हैक कर तत्काल रेलवे टिकट को निकाल लेते थे। इस सॉफ्टवेयर से 1 मिनट में 25 टिकट निकाली जा सकती है। इन हैकरों के अकाउंट में पिछले 6 महीने में लगभग 80 लाख का ट्रांजैक्शन हुआ था। पुलिस गैंग के 2 अन्य लोगों की तलाश में जुटी हुई है। इनके पास से एक अदद कार इको स्पोर्ट्स बिना नंबर की मिली है, एक इनके पास में लैपटॉप मिला है, एक 2 डेस्कटॉप मिले हैं, मोबाइल फ़ोन मिले हैं, 6 एटीएम कार्ड मिले हैं इनके पास से, और आरक्षित रेलवे के जो टिकट हैं उनकी प्रिंट कॉपी मिली है 74। आई वॉल के नाम से सॉफ्टवेयर है। उन सॉफ्टवेयर के माध्यम से ये जितने भी जो एजेंट्स होते थे उन एजेंट्स को अपना सॉफ्टवेयर यूट्यूब चैनल चला के और उस पर जिनके सब्सक्राइबर होते थे उनको ये अपने सारी जो सॉफ्टवेयर के लिंक भेजते थे और उस लिंक के माध्यम से ये IRCTC की जो वेबसाइट है उस पर जाके हैक करके, और तत्काल का जो टाइम होता है 10 से 11 के बीच का, उस टाइम में ये लोग बल्क में टिकट बुकिंग करते थे। बस्ती से बबुएंद्र यादव की रिपोर्ट, iStar 24 न्यूज। खबरों में बने रहने के लिए आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।